मोटू, दिन में भी खांसी, रात में भी, गला स्ट्राइक पे चला गया है। पतलू, तुम बोल रहे हो या ट्रैक्टर स्टार्ट कर रहे हो? लगता है मुझे सर्दी लग गई है, गला कट रहा है, सीने में भारीपन, रात में खांसी और बढ़ जाती है। पतलू, तुम्हारी समस्या भारी है, लेकिन समाधान मेरे पास है। ये लो पतलू, एस्क्लेपियस का कफ टॉक। ये तुलसी, मुलेठी और पिपली से बना है, जो तुम्हारी खांसी को ठीक करने, गले को आराम देने और सर्दी भगाने में तुम्हारी मदद करेगा। अरे मोटू, कमाल हो गया, खांसी भी कम और गला भी ठीक। इसलिए बोलता हूँ पतलू, मैं हूँ ना स्मार्ट। दोस्तों, अगर आप भी सर्दी खांसी से परेशान हैं, तो AWPL का कफ टॉक जरूर ट्राई करें।